ये ज़रा देखें इसको। ये माइक्रोफोन जो है ये है जो मैंने लाया था, आपको बताया था, बोया मन प्रो। ये अब उसके साथ ही कन्वर्टर यूज़ करूँगा। ये देखिए, ठीक है। अब ये गोप्रो के साथ लगेगा। Hello. This is a mic test for Boya Man Pro. There you go. ये mic adapter के साथ Boya M1 Pro लगाया हुआ है with the GoPro। आप देखते हैं इसकी आवाज़ कैसी आती है। aliexpress से फाइनली इसका कन्वर्टर जो TRRS है उससे TRRS to TRS कन्वर्टर है, वो जो मंगवाया था वो आ चुका था, तो मैंने कहा ट्राई करते हैं। जिनको नहीं पता TRRS क्या होता है, उसका मतलब होता है टिप रिंग रिंग एंड एस फॉर समथिंग एल्स। तो TRRS में आपको 3 ब्लैक रिंग्स मिलती हैं। अब 3 ब्लैक वो जो स्ट्राइप्स आपको नज़र आती हैं पिन पे वो होती हैं, और TRS जो है उसमें सिर्फ वो 2 होती हैं। अब जो मॉडर्न एयरफोन्स है उसमें तो ये 3 आती हैं, ठीक है, लेकिन जो TRS है उसमें सिर्फ और सिर्फ 2 ही आती थी। इसलिए अब GoPro है उसके साथ जो कंपैटिबिलिटी है वो सिर्फ और सिर्फ TRS की है। तो अगर आपके पास TRRS पिन है, माइक ऐसा है जिसकी TRRS पिन है, तो आपको कन्वर्टर चाहिए जो TRRS को TRS में कन्वर्ट करे। बोया मन प्रो की जो 3 ब्लैक रिंग्स वाली पिन है वो कंपैटिबल नहीं है। अब जो मैंने कन्वर्टर लगाया है, कन्वर्टर की जो 2 ब्लैक रिंग्स वाली पिन है वो कंपैटिबल हैं GoPro के साथ, तो मैंने लगा दी है। मुझे नहीं पता आपको आवाज़ कैसी आ रही है, आई होप कि अच्छी आ रही हो। ये सारी मैकेनिक की शॉप्स हैं एंड कार वर्कशॉप्स इस एरिया में, तो यहाँ से निकलते निकलते भी वक्त ही लग जाता है। एक सेकेंड। हाँ भाई, अब थोड़ा हम रोड के बाहर आ गए। अब आपको मेन रोड पे चला के दिखाएंगे। मौसम तो अच्छा हुआ है, यानी बारिश के बाद थोड़ी सी ठंडी हवा हुई है, वरना गर्मी तकरीबन आते आते थोड़ा सा ठहर गई है। अब बताइएगा कि आवाज़ कैसे आ रही है। मैं यहाँ पे थोड़ी विंड टेस्टिंग हो जाएगी, विंड ब्लास्ट का पता चल जाएगा कि आवाज़ विंड ब्लास्ट जो है वो कैसा ले रहा है। लेट्स होप कि अच्छा ही हो। स्पीड इज़ 80 किलोमीटर्स एन आवर। अभी विंड ब्लास्ट कैसा है प्लीज़ बताएं। किलोमीटर्स। अभी विंड ब्लास्ट कैसा है ये मुझे बताइएगा, आवाज़ कैसी आ रही है आपको ये मुझे बताओ। स्पीड ब्रेकर्स, लैंड ऑफ द प्योर में स्पीड ब्रेकर्स एकदम आ जाते हैं। द पुलिस। अभी पेट्रोल ख़त्म हो गया है तो मैंने इसको रिज़र्व पे लगा दिया है। हाँ, सिचुएशन इज़ नॉट टू गुड विद द पेट्रोल प्राइस। अभी मैं दोबारा टेस्ट करने की कोशिश करूँगा। विंड ब्लास्ट बताइएगा कैसा आ रहा है, अगर आ रहा है तो।
बताइएगा विंड ब्लास्ट कैसा आ रहा है, मेरी आवाज़ आपको आ रही है? साउंड चेक 1 2 3, साउंड चेक 1 2 3। हाँ मैं थोड़ा धीमा बोलूँगा। साउंड चेक 1 2 3, साउंड चेक 1 2 3, साउंड चेक 1 2 3। सो कैसा था, कैसा दिया रे भाई? यहीं से वापस हो जाए मेरा ख्याल है। हाँ थोड़ी सी राइड ही करनी थी, वो हो गई। हाँ भाई मार्केट वापस आ गई है। उसी एरिया में आ चुके हैं जहाँ से हम चले थे, लेकिन मैं उधर से नहीं जाऊँगा, यहाँ पे डेफिनेटली रश होनी है। हम गलियों से जाएंगे। अच्छा तो आपको आवाज़ कैसे लगी मुझे बताइएगा कि गुजारा हो जाएगा या नहीं।